हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू क्रिकेट मज्जा। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बात करने जा रहे हैं इस मैच को लेकर जो कि होने जा रहा है इस क्रिकेट स्टेडियम में, जिसके हेड टू हेड से लेकर हम सब कुछ कवर करने और आपको देंगे एक बेहतर प्लेटफॉर्म जो आपके मैच प्रिडिक्शन में काफ़ी हेल्प करेगा